UVA आफ्टर रिस्टोरेशन, ये देख सकते हैं आप उसका वीडियो, और ये उसकी लोड टेस्टिंग, ये देखिए 1.5 किलोवाट आउटपुट कर रहा है ये, उसके आउटपुट वोल्टेज और एम्पियर, और जैसा कि आप देख सकते हैं फुल परफेक्ट एकदम। ये देखिए नॉब है नहीं मेरे पास, नॉब ख़त्म हो गया था, बट लोड आप बताएं कैसा लग रहा है ये सेट।